क्या मैं अकेला हूं जिसे ये नहीं पता था कि बिल्लियां 100 से ज्यादा आवाजें निकाल सकती हैं? दिमाग खराब हो गया ना? और सुनो, बिल्लियां अपनी जिंदगी का 70% हिस्सा सोते हुए बिताती हैं। सोने के असली बादशाह तो यही हैं। और एक और बात, बिल्ली के नाक का निशान इंसानों के उंगलियों के निशान जितना ही अनोखा होता है। मतलब अगर आपकी बिल्ली कभी सीक्रेट एजेंट बन गई तो उनका आईडी कार्ड तो तैयार है। ये रही एक मजेदार बात, बिल्लियां 100 से भी ज्यादा तरह की आवाजें निकाल सकती हैं। म्याऊं से लेकर पर तक, जब तक, इनकी तो पूरी भाषा ही अलग है। और क्या आप जानते हैं कि बिल्लियों के झुंड को क्लाउडर कहते हैं? कितना शानदार नाम है ना? और ये मत भूलिए, बिल्लियों की रात की नजर बहुत तेज होती है। वो हम इंसानों से 6 गुना कम रोशनी में भी देख सकते हैं। कोई आश्चर्य नहीं कि ये रात के इतने अच्छे एक्सप्लोरर होते हैं। तो अगली बार जब आप अपने प्यारे दोस्त के साथ हैंग आउट करें तो याद रखें कि आप एक वाकई अद्भुत प्राणी के साथ हैं। पॉसम रहो बिल्ली प्रेमियों।